दुनिया में है लासानी, दुनिया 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 में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का। झूम के बोलिए सुभान अल्लाह। हजरत आप अपने नबी की बज़्म में तशरीफ फरमा है, आप जिंदगी पैदा करें। आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नकीब आपको जगाने के लिए मिंबर नूर पर तशरीफ फरमा है, उसके बावजूद भी आप थोड़ी बुखालत कर रहे हैं। आप बुलंद आवाज से हाथों को लहरा के बुलंद आवाज से बोलिए सुभान अल्लाह। दुनिया में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का। दुनिया में है लासानी, दुनिया में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का। झूम उठता है पी पी कर, झूम उठता है पी पी कर, दीवाना मोहम्मद का। झूम उठता है पी पी कर, दीवाना मोहम्मद का। दुनिया में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का। और ये भी शेर मुलाहिजा फरमाएं। ताज़ीम को काबा भी झुकता है अकीदत से, ताज़ीम को काबा भी झुकता है अकीदत से, ताज़ीम को काबा भी, ताज़ीम को काबा भी झुकता है अकीदत से। दरबार ही ऐसा है, दरबार ही ऐसा है, शाहाना मोहम्मद का। दरबार ही ऐसा है, शाहाना मोहम्मद का। दरबार ही ऐसा है, शाहाना मोहम्मद का। और दरिया में बिछाता है वो अपने मुसल्ले को, दरिया में बिछाता है वो अपने मुसल्ले को, दरिया में बिछाता है, दरिया में बिछाता है वो अपने मुसल्ले को। बन जाता है जो दिल से, बन जाता है जो दिल से, परवाना मोहम्मद का। बन जाता है जो दिल से, परवाना मोहम्मद का। और मोहब्बत के साथ ये भी शेर मुलाहिजा फरमाएं। बेहो बाहोश ही रहता है, बेहोश नहीं होता, बाहोश ही रहता है, बेहोश नहीं होता, बाहोश ही रहता है, बाहोश ही रहता है, बेहोश नहीं होता। है अक्ल खैरत वाला, है अक्ल खैरत वाला, दीवाना मोहम्मद का। है अक्ल खैरत वाला, दीवाना मोहम्मद का। दुनिया में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का। दुनिया में है लासानी, मैं खाना मोहम्मद का।
झूम उठता है पी पी कर दीवाना मोहम्मद का।